ये क्यों ले जा रहा हूँ ये भी आपको बताता हूँ। आपके सब हो गया ये बांध और ये तकरीबन आए हैं कितने के आए हैं ये आपको मैं बाद में बताता हूँ। सबसे पहले आप देख लें करके ये फिर ले यहाँ लगा लें चेक करें नहीं पहुँचे काफ़ी काफ़ी आगे जगह रहती है। वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। आज मेरे का कोई पोल्टे से काम से व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं इसलिए भाग कर व्लॉग स्टार्ट किया। उसके बाद सगलान भाई और मैं कहाँ जा रहे हैं, हम जा रहे हैं वाक पर। और आप कहने पहले इतने पतले से और फिर वाक पर जा रहे हैं। वाक पर हमने वैसे निकले हैं इधर तो हमने कहा घूम शुम लें। घूम शुमने का इधर है बंगला, बंगला इधर करीब ही है तो हम जा रहे हैं बंगले पर। एक वीडियो भी बन जाएगी और वैसे जा रहे हैं उधर तो मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ। उसके बाद जनाब अभी जा रहे हैं बंगले पर। बंगले पर पहुंच कर आपसे मिलता हूँ। और उसके बाद जो आज का व्लॉग है बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। आज का थंबनेल आपने पता नहीं क्या देखोगा, कोई पता नहीं। तो उसके बाद अभी चलते मैं मतलब ऐसे स्क्रिप्टेड व्लॉग नहीं बना था, मतलब पहले सोचा भाई क्या थंबनेल लगेगा, ऐसा नहीं मैं रैंडम व्लॉग स्टार्ट करता हूँ। और उसके बाद जनाब आगे अभी सांस चढ़ा हुआ क्योंकि कब से चल रहे हैं। और उसके यहाँ देखें हमारा घर उधर रखना पहले और हम जा रहे हैं इधर। और उसके बाद अभी वहाँ बंगला हम इधर से अंदर जा रहे हैं, बाहर से ना ज़्यादा मतलब फिर सफ़र बनता तो अभी ना अंदर से जाते हैं। और जब बंगले पर पहुँच कर ना आपसे मिलता हूँ। और अभी मुझे सांस बहुत चढ़ रहा है, चलते हैं बंगले पर। और वहाँ एक आध वीडियो बना कर वो आपके साथ शेयर नहीं करेंगे वीडियो क्योंकि पहले भी हमने काफ़ी वीडियो देखी हुई है बंगले पर। तो अभी बंगले पर जाके वहाँ से आपसे मिलता हूँ, फिर घर आके व्लॉग बनाएंगे। सांस कितना छड़ गया। जी वेलकम बैक टू डी। आ गए हैं बंगले पर, वो देखें बंगला सामने है। और रुके रुके ये देखें। और उसके बाद ना जनाब सगलान भाई कह रहे हैं यार पहले मोटरसाइकिल दे से पता ही नहीं लगता इतना भजा गया आविंदे से। आज तो मेरी रड़ी निकल गई है। उसका मतलब पहले बाइक पर आते थे शू करके आ जाते थे और वहाँ से सड़क गुजरती है। कह रहा था जनाब ये सड़क में पहली बार पैदा पे पहले स्कूटर थे ना भजा आगे डाबे। उसका मतलब ये मतलब उसकी ज़बान में मैंने आपको कहा तो वो कह रहा था मतलब पहले पता ही नहीं चलता था कहाँ जाना, ऐसे शू करके आ जाते थे। आज पहली बार पैदल आया हूँ तो हाँ पैदल आया हूँ तो सांस चढ़ गया। सांस तो मुझे चढ़ गया, मुझसे बोला भी नहीं जा रहा अब। और हो सारी हालत ख़राब हो गई है। हाँ तो अब चलते हैं आगे, एक दो वीडियो बनाकर फिर घर चलते हैं। फिर को जो आगे का सीन है वो आपको दिखाता हूँ। अभी तो मुझे सांस चढ़ गया बहुत। ये देखें ये बंगले पर आ गया और ये सारा मतलब खाली का घर बड़ा हो देखें चार पाई पड़ी है और वो कुर्सियाँ पड़ी हैं चेक करें। ओए ओए हाय हाय ओए हाय हाय मतलब सांस चढ़ गया बहुत, सांस बहुत आ गया सांस। और उसके बाद अभी एक दो यहाँ वीडियो बना ले और वीडियो बनाने के बाद फिर चलते घर। काल वाली वीडियो तो आपने देख ली होगी वो रूई वाली और दो वो बहुत ज़बरदस्त वीडियो थी। अगर आपने नहीं देखी तो क्यों नहीं देखी, वो रूई वाली मतलब वो बहुत ही उसमें मज़ा आया था। वो काल वाली बहुत ही हमसे मजाक वाली वीडियो थी। और अभी जनाब एक दो वीडियो बना लें उसके बाद चलते हैं घर। और काफ़ी ये देखें मेरे हाथ पाँव थक गए हैं। वो गिरने लगा था पीछे टेक लगाने लगा तो गिरने लगा, सांस खत्म हो गया। इतना चले हैं और अभी चलते हैं यार घर। ये एक दो वीडियो बना लें। तवज्जो कन्ने ती रस माइया कन्ने ती रस माइया टोर टोर के साड़ी हो गई बस माइया। मैंने कहा माइया एक बना दे। ओए टांगों में दर्द हो गया यकीन माने। पहले एक माइया उसे सुनाया वो वैसे हम शुगर मेले में आ रहे थे ना तो उसके बाद ना ओए सारे सांस चढ़ गया। और जो है ना पाँव जो ही तमीज़ करो पहले मैं पैरों दे एंड होई हमदी ते बाकी दी रन में काट। अच्छा जनाब हाय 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 अच्छा पहले पाँव के एंड हो रही है और अभी चलते हैं घर। अभी काफ़ी सफ़र पड़ा आगे देखे कहीं आंग में ना चल जा। अभी हम घर नहीं पहुंचे, काफी आगे जगह रहती है। तो इसका ना व्लॉग बना ले। एंड हो गई आज। अभी घर जाके नहाना शाना पड़ेगा। ओए
चलो मैं फाइनली भी वहाँ से आ गए थे काफ़ी देर के बाद। आप फिर ब्लॉग स्टार्ट किया। और ये 10 रुपये वाले सर्फ एक्सेल क्यों है वो आपका भी बताता हूँ। ये क्यों ले जा रहा हूँ ये भी आपको बताता हूँ, आपके साथ शेयर करता हूँ। और उसके बाद काफ़ी मतलब जनाब पसीना तब काफ़ी था। तो जनाब ये लो, ये जहन भाई व्लॉगिंग करते करते ना अब ये मतलब जो टोपी है ना ये सर्फ में डुबो रहे हैं, ठीक है। फिर जनाब मतलब साफ़ हो जाएगी ना। और उसके बाद काफ़ी तब पसीना आया हुआ था। पसीने के बाद वो पसीना तो आपने देखा हो ना। उसके बाद आया घर, पानी शानी पिया, कुछ सांस लिया, तो फिर जनाब कोई सुकून आया, सुकून आया। और अभी भी सही नहीं बोल रहा था, अभी घंटे डेढ़ के बाद ब्लॉग स्टार्ट किया मैंने, तब तो मुझे सांस नहीं आ रहा था। तो अभी जनाब ये चेक करें, निशा पोमी पता नहीं क्या है, मुझे तो पहले कभी टिकटॉक देखी नहीं है, मुझे क्या पता क्या है वो है निशा पोमी पता नहीं क्या। अच्छा उसके बाद जनाब मैंने कहा रुके रुके छाँव पर आ जाते हैं। और जनाब आज प्लाट को पानी नहीं लगाया। और प्लाट को पानी क्यों नहीं लगाया? प्लाट पहले बहुत गीले पड़े हैं। अच्छा ये जनाब आज तो प्लाट का भी तक पानी पता नहीं क्यों अभी तक नहीं लगाया, पहले रोज़ पानी लगाते हैं इनको। तो अब ये देखें सर्फ में आ गई है तो भी। और जनाब क्या कबूतर तो अच्छा जनाब ये अभी दबा दिया और अभी खाना खाते हैं। खाना खाने के बाद जो सीन है वो ब्लॉग फिर बनाता हूँ। हे वेलकम बैक टू जी। अब मैं हूँ नहा रहा। अब मैं नहा रहा हूँ क्योंकि तब हम काफ़ी थक गए थे। और थकने के बाद हम आ गए, हम आए और कैब वहाँ पड़ी है वो देखे मैं जैसा काम बताया। और बहन भाई उधर नहा रहे हैं तो मैंने कहा मैं नहा लूँ। आज काफ़ी थक गए हैं वहाँ, इतना पैदल मैं पहले कभी नहीं चला ना, तो इतना पैदल गए तो बहुत मज़ा आया। और अब इतनी गर्मी में ठंड लग रही, इतना ठंडा पानी है तो इसलिए हाँ। तो अब मैं मोबाइल रख के आ रहा हूँ फिर नहा लेता। हाय हाय जी वेलकम बैक टू जी। नहाने शहाने के बाद जनाब अब मेरे कपड़े भी सूख गए हैं। नहाने शहाने के बाद खाना खाया, खाना खाने के बाद जनाब इधर चेक करें प्लाट जनाब सारा मतलब हमने फुल ही कर दिया था। फिर ये पानी पी गया। ये देखें यहाँ जड़ें वगैरह हैं, यहाँ मतलब पुदीना और ये देखें मतलब लगाया हुआ है। और जनाब ये देखें तो और जनाब ये इसका मुझे नहीं पता ये जो है ना आज क्या मैंगो आम। अच्छा तो इंग्लिश मार रही है। तो ये है आम। तो उसके बाद और क्या और ये है अमरूद। और जनाब मैंने आपको एक मसला बनाया था, ओ यार मसला बनाया था कह रहा हूँ आपको। मैंने एक मसला बताया था, बनाया फिर आया आपको एक मैंने मसला बताया था। वो मसला क्या है? वो ये मसला यार है जनाब, जब भी मैं बाल ऐसे पीछे करता हूँ ना जनाब, यहाँ पर बाल होने चाहिए, रुके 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 यहाँ पर ऊपर ऊपर, तो ये जनाब इधर आ जाते हैं। तो ये देखें फिर इधर आ ये मसला बहुत ख़राब है। अगर आप इस मसले का आपको हल पता तो आप बता दें कमेंट में। तो उसके बाद ये है पैरेट, चेक करें यानी कि तोते। तो जनाब चेक करें काफ़ी प्यारे हैं। और ये जो पिंजरा वगैरह है ना इसके समेत कितने क्या हैं ये आपको मैं बाद में बताता हूँ। सबसे पहले आप देख लें। तो ये पिंजरे समेत कितने में आया है ये आपको मैं बाद में बताता हूँ। उससे पहले जनाब चेक करें VIP है। ओए होए इधर से देखा तो ये देखें ओए होए, तो ये देखें तो ये आए हैं तकरीबन मेरे ख्याल में ये पिंजरे समेत। और ये सारा मतलब आया ना। उसके बाद मैंने आपको एक और बात बताई नहीं, ये देखें ये भी यहाँ से निकल जाता है, मतलब ये साफ़ कर दे पानी शानी हो तो ये भी साफ़ करके ये फिर यहाँ लगा लें, चेक करें। और उसके बाद ये भी यहाँ से ऊपर होके यहाँ से पानी वगैरह चेंज कर सकते हैं। ओए ओए पानी तो सारा जा रहा है। ये देख रुको रुको नया उड़ ही ना जाए, रुकें रुकें ओए चलो
आप पानी चेंज कर रहे हैं। उसके बाद ये बाजरा वगैरह पड़ा हुआ है, तो यहाँ से ये इसके भी जाली ओपन हो जाती है, ये देखिए। और अगर उड़ाने हो आपने तो ये जाली ओपन हुई, इसलिए बंद कर दी, ये भी बंद कर दी, मतलब उड़े ना। तो जरा आप पानी रख देते हैं, रख दो पानी, कहीं उड़ ही ना जाए, पानी रख दो। चलो भाई, और आप हो गया ये बंद। और ये तकरीबन आया 1800 में, मतलब हाँ 1800 में आया, 1000 और 800 ऐसे ही ऐसे हो गए या हाँ 1800, मतलब ये 1800 में आया 1800 में। तो जनाब आपको कैसे लगे? अगर प्यारे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बनता है, अगर प्यारे नहीं भी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वैसे भी काफ़ी प्यारे हैं, आपको मैंने दिखा दिए हैं। और इसके एंड की 2-3 पिक्चर ले लूँ, वो भी ब्लॉग में लगा दूंगा, उसके बाद ब्लॉग कर दें एंड। जी वेलकम बैक टू जी। ये देखिए आप काफ़ी देख रहे होंगे और काफ़ी खूबसूरत है। इस बात के साथ आज का करते हैं ब्लॉग एंड मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ले हाफिज़। मज़ीद मज़ेदार और न्यू ब्लॉग देखने के लिए चैनल को करना सब्सक्राइब। कल वाले ब्लॉग में बहुत हंसी आई थी क्योंकि वहाँ कपास पड़ी थी और कपास से मैं गिर गया था, शुक्र है टाइलें वगैरह नहीं लग गई थी और काफ़ी मज़ा आया था ब्लॉग में। वो छिपकली मारी थी हमने, वो भी बाहर रखी हुई है, वो मतलब सारी फट गई थी, वरना किसी के साथ अगर सही होती ना तो किसी के साथ करते प्रैंक, तो छिपकली प्रैंक। अभी वो सही नहीं है, वरना कर देते प्रैंक। अगर सही हो तो फिर बाद जाके देखता हूँ ना, अगर सही हो तो प्रैंक कर देते हैं, प्रैंक वाला ब्लॉग भी आ जाएगा। और शायद अगला ब्लॉग आए वॉलीबॉल वाला, क्योंकि वॉलीबॉल मैच है वहाँ, मतलब हमने सुना डियोन शाह नील चांद का मुकाबला, मतलब काफ़ी बड़े खिलाड़ी हैं तो हुए। अभी देखते हैं ना, किसी से पूछते हैं, अगर हुए तो वो भी इस चैनल पर आ जाएगा। और मतलब आप कह रहे होंगे जो ब्लॉग मिलता है यहीं आ जाता, मतलब इंटरटेनमेंट, वो भी हंसी मजाक, हम इंटरटेनमेंट आपको करते हैं ना, इंटरटेनमेंट का मतलब इंटरटेन आपको करना, तो वो सारा मतलब इस चैनल पर वो वीडियो आती हैं। जैसे कि मतलब कुछ सारी चीज़ें मैं दिखाता हूँ, लेकिन वो इंटरटेन करने के लिए, मतलब कहीं हंसी मजाक होता है, तो ऐसे व्लॉग इस चैनल पर आते हैं। और इस बात के साथ आज का करते हैं ब्लॉग एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ले अल्लाह हाफ़िज़। ऐसे मज़ीद मज़ेदार और न्यू व्लॉग इस चैनल पर आते रहेंगे। बाकी बाय।